बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हकीम हाफिज़ मोहम्मद जमशेद आज अपने नाज़रीन के लिए बलगमी खांसी और खुश्क खांसी का नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन आपको ये नुस्खे इंशाअल्लाह पसंद आएंगे। अगर आपको पसंद आए इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। जी दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको इस नुस्खे के बारे में कुछ बयान करूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल हाफिज़ दवाखाना एंड रूहानी मरकज़ को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो से आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। जी दोस्तों, अब हम आते हैं अपने नुस्खे की तरफ। आपने जो इसमें पहली चीज़ लेनी है, अपने मलट्ठी लेनी है। मलट्ठी आपने आधा पाव यानी 125 ग्राम। दूसरी जो चीज़ आपने लेनी है, काली मिर्च 10 ग्राम यानी 1 तोला। नशादर 2 तोला यानी 20 ग्राम। जी दोस्तों, आपने ये तीनों चीज़ें लेकर बारीक पाउडर बना लेना है। जब ये पाउडर तैयार हो जाए, आपने इसको शहद में मिक्स कर कर इसकी गोलियां बना लेनी हैं। खुश्क खांसी ज़्यादा है तो आप 3 टाइम इस्तेमाल करें, अगर थोड़ी है तो सुबह शाम इसको पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में ये आपकी खुश्क खांसी ख़त्म हो जाएगी। जी दोस्तों, अगर किसी को बलगमी खांसी है, इसका एक दूसरा नुस्खा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन आपको ये नुस्खा इंशाअल्लाह बहुत पसंद आएगा। ये नुस्खा आपने नोट कर लें। इसमें सबसे पहली चीज़ जो आपने लेनी है वो त्रिफला लेनी है, आंवले, बेड़ा, हरड़। ये तीनों चीज़ें आपने 125 ग्राम लेनी है। जी दोस्तों, कोशिश करें ये तीनों चीज़ों के छिलके हों, गुठलियाँ ना हों। इसके बाद जो आपने दूसरी चीज़ लेनी है वो मलट्ठी लेनी है। मलट्ठी 3 तोला। तीसरी चीज़ आपने लेनी है कशनीज़ यानी खुश्क धनिया, वो आपने 6 तोले लेनी है। इलायची खुर्द यानी छोटी इलायची आपने लेनी है 1 तोला। सना मक्की के पत्ते 1 तोला। सना मक्की जब आप लेंगे उसकी डंडियाँ निकाल कर आपने पत्ते अलग कर लेने हैं। और आपने 1 पाव बादाम, मगज़ बादाम लेने हैं और आधा पाव खसखस लेनी है। जी दोस्तों, आपने इन सब चीज़ों का बारीक पीसकर पाउडर बना लेना है। अब आपने जो अगले जो काम करना है वो ये है, आपने गुल बनफशा 2 तोले, फूल गुलाब 2 तोले, ज़ूफ़ा 2 तोले, सौंफ 3 तोले। ये चारों चीज़ें लेकर आपने 1 किलो पानी में अच्छी तरह इनको जोश देना है। जब ये 1 किलो से पानी से तकरीबन आधा रह जाए, तब आपने इसमें जो बाकी चीज़ों का पाउडर था, जो सफ़ूफ बना हुआ था, वो उसमें आपने डाल देना है। देखें, अगर ये मजून पतली है तो आपने अच्छी तरह इसको मज़ीद आग पे रख कर इसको जोश देना है। जब ये चीज़ें बिल्कुल सख्त हालत में आने शुरू आ जाएं, तो आपने इसमें 1 तोला सुहागा लेना है, 1 तोला 7 पुदीना और 1 तोला 7 लीमू।
ये आपने तीनों चीज़ें इसमें मिक्स कर देनी है। कोशिश करें ये सारी चीज़ें यकजान हो जाएं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जब ये आपके एक बेहतरीन मजून बलगमी खांसी के लिए एक बेहतरीन नुस्खा तैयार हो चुका है। आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है, आप सुबह शाम इसको पानी के साथ इस्तेमाल करें। अगर आपने दूध के साथ इस्तेमाल करना है तो आप इसमें हल्की सी पत्ती डाल लें, बीच में हल्की सी सौंफ और दालचीनी डालकर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ चंद दिनों इस्तेमाल करने के बाद आपकी बलगमी खांसी भी दूर, आपको दमे की शिकायत भी दूर, इसके साथ साथ आपके मैदे की इस्लाह भी हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। जी नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये हमारा नुस्खा इंशाअल्लाह पसंद आया होगा। अगर आपको ये पसंद आए इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। जी दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त लूँ, हम अपने मकतब का एड्रेस आपको बता देते हैं। हमारे मकतब का एड्रेस है 590 निज़ाम ब्लॉक, अल्लामा इकबाल टाउन, लाहौर। टेलीफ़ोन नंबर 030046808116 0346 80 816। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।